राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज का वीडियो थोड़ा स्पेशल है क्योंकि मैं आपसे अपनी एक छोटी सी जर्नी शेयर करना चाहता हूँ। पिछले कुछ दिनों से मैं अपनी वॉइस सेटअप करने की कोशिश कर रहा हूँ, इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे आपको पता है, एक बार आप मेरी प्रीवियस वीडियो जाके देखिएगा कि उसमें काफ़ी विंड नॉइज़ और वॉइस क्रैक आ रहे हैं। बट ऑनेस्टली जब मैं खुद अपनी वॉइस सुनता तो लगता था कि यार ये परफेक्ट नहीं है, ये कुछ तो गड़बड़ है। जैसे सीआईडी में एसीपी प्रद्युमन नहीं बोलते हैं, कुछ तो गड़बड़ है दया। तो उस टाइप की चीज़ें हैं, कुछ तो गड़बड़ है। तो इसीलिए मैं डिसाइड किया कि मैं इसको अच्छे से प्रॉपर सेट करूँगा कि मैं अच्छे से वीडियो बना सकूँ और मेरा वॉइस क्लियर है विथ, आप भी जानते हो कि बैकग्राउंड आवाज़ थोड़ी आनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू द बाइक की आवाज़ आनी चाहिए। तो मैं वो भी ट्राई कर रहा हूँ कि मैं अच्छे से एक वीडियो बनाऊँ और मेरी वॉइस क्लियर आए। तो ये प्रोसेस तो चलते रहेगा क्योंकि आप भी जानते हो कि इस प्रोसेस में टाइम लगता है, परफेक्शन आने में टाइम लगता है कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है। तो ये धीरे धीरे आएगा। मेरा मोटिव बेसिकली ये है कि मैं ये चाहता हूँ कि जब आप मेरी वीडियो देखें तो आपको लगे कि आप मेरे साथ सफ़र कर रहे हो। चाहे वो कोई भी ट्रिप हो, जब मैं जाऊँगा, जैसे वृंदावन हो गया, कहीं भी जाऊँगा, तो वो रोड ट्रिप हो, कोई भी छोटी सी भी राइड अगर मैं करता हूँ तो मैं वो अपडेट करूँगा और आपको बताऊँगा। तो मुझे पता है शुरुआत में सब परफेक्ट नहीं होता, लेकिन जब मैं अपने साथ जैसे आपसे बात करते रहूँगा तो परफेक्शन धीरे धीरे आ जाएगा। तो वही तो इम्पॉर्टेंट है ना। तो इसीलिए दोस्तों, अगर आपको मेरी ये छोटी सी मेहनत पसंद आई हो, अगर आप भी मानते हो कि कभी कभी जर्नी परफेक्शन से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें अपने थॉट्स के साथ और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि आपका एक सपोर्ट मुझे मोटिवेट करेगा और वीडियोस बनाने के लिए। तो प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट करें, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।